हाय यहाँ से कार में गए, वहाँ से भी कार में गए। अच्छा, हाँ, फिर कार में बैठे बैठे काट लेगा मेरे को ना। नहीं काटता नहीं, काट लेगा। कहीं नहीं काटता हाथ से। हेलो। क्या तेरी इस पे कॉल आई है ना मिठू? हेलो ब्रदर, मैंने तुम्हारी वीडियो बनाई। मिठू गुस्से में क्यों है? डोंट बाइट मी है। कैसा थोड़ा मतलब अपने मुंबई का टेस्ट तो दिखा दे। चुना चुना कैसा बिगड़ा? गुस्से में क्यों है? हाँ चुना बिगड़ी ना ना, देख चोट को भी लगा देती हूँ। आप चोट पे भी लगा देते हो तो हाँ मैं कहीं भी लगा दूँ इसके। मेरे तो ना मोढे पे बैठ जाता है आके। हैं? हाँ मेरे कंधे पे बैठ जाता है आके। कितना प्यार ले रहा है। लोग समझते हैं ना, पक्षी लोग प्यार समझते हैं आंटी। ऐसे करता है। अच्छा है हमारा। अच्छा बच्चा चिन्ना ना आशु से तो बेटे से ना यहाँ भी नहीं लगवाता, वैसे हर जगह लगवा देता है। मेरे तो मुट्ठी में आके बैठ जाता है। वो आपको अपने लाड कर रहा है। भाई अच्छा हम दूर से ही उसका मुंह खुल जाता है मेरे को काटने के अभी लिए। लेके आता, अभी लेके ना लेके खुला नहीं आंटी। लेकिन ये देख नहीं रहा। आग लगा ले, कुछ नहीं कर रहा डरपोक। हाँ, क्या करेगा? भाई मेरे ब्रदर सॉरी